नमस्कार दर्शकों, मैं नाज़मा अब्दी, स्वागत है आपका न्यूज़ 30 एक्सप्रेस में। और अब हम आपको लेकर चलते हैं इस वक्त की कुछ बड़ी और अहम खबरों की ओर। सरकार ने ग्राम पंचायत चुनाव के बाद गांव में कोरोना के लिए सर्वे प्रारंभ कर दिया है। सर्वे 5 मई से लेकर 9 मई तक चलेगा। व्यवस्था की गई है कि गांव में मरीजों को दवा की किट बांटी जाए, लेकिन कई गांव ऐसे हैं जहां पर आशा और आंगनवाड़ी कार्यकर्तियों ने दवा की किट नहीं दी गई है। मामला तहसील मोट के ग्राम लोहागढ़ का है, जहां पर लगभग 8,500 की आबादी वाले क्षेत्र में आशा कार्यकर्तियों के द्वारा सर्वे किया गया और घर घर जाकर लोगों से सर्दी जुकाम बुखार की जानकारी ली गई। जागरूक किया गया कि सुरक्षा के बारे में भी बताया गया। वहीं आशा कार्यकर्तियों के मुताबिक लोहागढ़ में 8 टीमों के द्वारा गठन करके घर घर सर्वे किया जा रहा है, लोगों को जागरूक किया जा रहा है। आशा कार्यकर्तियों ने बताया कि शासन और उनके उच्च अधिकारियों के द्वारा उन्हें ना ही कोई भी सुविधा मास्क, सैनिटाइजर, ग्लव्स की दी गई और ना ही उन्होंने बताया कि 40 घरों की सर्वे करने के बाद अधिकारियों को जानकारी दी गई है। हमारा नाम सुधा देवी। क्या पद है? आशा कार्यकर्ती। किस जगह की? लोहागढ़। क्या आपके द्वारा कितनी जांच की जा रही है और कितनी टीमें हैं? यहाँ आएंगी 8 टीमें हैं। हम अपने सर्वे में काम कर रही हूँ, हम और आंगनवाड़ी, और 40 घर करते हैं और सबसे पूछते हैं कोई सर्दी जुकाम है, कोई बीमारी तो नहीं है, पहले से बताना। बच्चे सब काम करते हैं। और आपको क्या ग्लव्स वगैरह? कुछ नहीं मिले, हमें कुछ नहीं मिले हैं, कुछ नहीं दिया गया हमको। हम अपनी सुरक्षा अपने खुद की करें। क्या चाहती हैं आप? हमें सब ग्लव, सब सामान मिले, किट मिले, दवा दारू मिले तो किसी को हम दे सकें। किसी को बुखार चढ़ा तो उनको हम दवा दे सके, खुद की खा सकते। हमें कुछ नहीं मिल रहा है अभी तक। क्या है, कोई दवा वगैरह? कुछ नहीं मिली है, कुछ नहीं मिली, हमें कुछ नहीं मिला है। अपने हाथ से खरीदा है, 40 रुपया का ग्लव्स ले आए, मास्क ले आए, अपने पैसों से खरीद के कर रहा है सब। क्या नाम है आपका? हमारा नाम है शीला देवी। क्या पद है? हमारा पद है आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री। किस जगह की? पठान मोहल्ला की, लोहागढ़। क्या कर रही हैं? आपके द्वारा क्या किया जा रहा है? मैं अपने गांव की, अपने पठान मोहल्ला की सर्वे कर रही हूँ कि किसी को सर्दी जुकाम, खांसी, बुखार तो नहीं है या कोई पुरानी बीमारी तो नहीं है। अच्छा, आपको जो सरकार के द्वारा अन्य चीज़ें दी गई हैं, कुछ दी गई है किट वगैरह या ग्लव्स या? नहीं, ना हमें कोई ग्लव्स मिले, ना हमें कोई सैनिटाइजर मिला, ना हमें कोई मास्क मिला, हमें कुछ नहीं मिला। अब कितने लोगों की आप सर्वे करती हैं? कहाँ सूचना? 40 घरों की सर्वे करते हैं। कहाँ सूचना देती हैं? हम अपने सुपरवाइजर को सूचना देते हैं। वहीं ग्रामीणों के मुताबिक गांव में आशा कार्यकर्तियों के द्वारा सर्दी जुकाम बुखार की घर घर जाकर जानकारी ली जा रही है और सुरक्षा के बारे में भी बताया जा रहा है और कोरोना की जांच भी करवाई जा रही है। न्यूज़ 30 एक्सप्रेस के लिए समथर से यशपाल सिंह की रिपोर्ट। क्या नाम है आपका? हमारा नाम है इमरान खान। किस जगह की? लोहागढ़ की। क्या आपके यहाँ कोई सर्वे करने आया? हाँ, हमारे गांव में सर्वे आंगनबाड़ी वाले करने आए थे। क्या उन्होंने क्या जानकारी दी? क्या दी? ये जानकारी कर रहे थे कि कोई बीमार तो नहीं घर में या कुछ तकलीफ हो, खांसी जुकाम बुखार जैसे। वैसे हमारे अभी मोहल्ले में तो कोई परेशानी नहीं है। यहाँ तक सभी बहुत ही मास्क और दूरी सैनिटाइजर का प्रयोग कर रहे हैं, करके कोई दिक्कत नहीं है किसी की अभी तो। सरकार के द्वारा जो कोरोना की जांच घर घर की जा रही, क्या आपकी की गई? अभी हुई थी जांच, आंगनबाड़ी आशा द्वारा जांच हुई थी अभी।